चेन कड़ी काटने का आसान सिंपल तरीका। चेन को लॉक निकालने के बाद नीचे रखें। नीचे रखने के बाद इसको हथौड़ी से मारने फिर सुम्बा लें। सुम्बे से कड़ी पे चोट मारें आराम से। आराम से चोट मारें। जैसे जैसे वीडियो में दिखाया गया है आपको। अच्छे से जब कड़ी जब धीरे धीरे घुमाते हुए कड़ी को अलग करें। जब कड़ी अलग हो जाए तो एक तरफ निकाल के रख दें। अब पहिए को चेन को काटने के बाद चेन चक्के के ऊपर चढ़ा के देखें कि कितनी छोटी है। अगर ज़्यादा छोटी लगे तो पहिए को थोड़ा नीचे खिसकाएं। साइड से 17 नंबर का बोल्ट ढीला करें। इसमें 17 नंबर का रिंग पाना लगेगा। जब नट ढीला हो जाए तो दूसरी साइड से 23-24 का हाफ एक्सल का नट ढीला करें। ऊपर की तरफ होगा ये। जब हाफ एक्सल का नट ढीला हो जाए जो अपनी चेन एडजस्टर होती है उसको नट को ढीला करें ताकि पहिया आगे सरका सके। दोनों साइड से एडजस्टर ढीला करें। एडजस्टर में 10 नंबर का नट लगता है होंडा में, और बजाज में 13 नंबर का लगता है। जैसे ही एडजस्टर का नट ढीला हो जाए इसमें जल्दबाजी ना करें, आराम से काम करें। अब नीचे ड्रम प्लेट में जो 14 नंबर का नट होता है उसे ढीला करें। दूसरी साइड से भी चेन एडजस्टर ढीला करें और पहिए को आगे खिसकाएं। चेन को फंसा के
चेन लॉक फिट करें, चेन पत्ती लगाएं, लॉक पत्ती लगा के प्लायर से इसको दबा दें ताकि लॉक चेन को अच्छे से लॉक करें। जैसा वीडियो में दिखाया गया है, अच्छे से लॉक लगने के बाद चेन को फिर सेट करें। पहिए को अच्छे से घुमा घुमा के सेट करना है। चला के पहिए को देख ले कि कहीं ज़्यादा टाइट ना हो जाए। अच्छे से सेट करने के बाद आप एक्सेल का जो 23-24 का नट होता है उसको टाइट करें। अच्छे से टाइट करें। टाइट करने के बाद राइट साइड का है और जो ड्रम प्लेट का 14 नंबर का नट अपन ने ढीला किया था उसे भी टाइट करें अच्छे से लगा के। फिर अपने 17 नंबर पाने से मेन एक्सेल का नट टाइट करना है। इसको अच्छे से टाइट करें जैसा वीडियो में दिखाया गया है। कोई जल्दबाजी ना करें। इस तरह अगर आप काम करेंगे तो आपको मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप घर बैठे भी काम कर सकते हैं। चेन में ऑयल डालें ताकि चेन अपनी स्मूथली चले। जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं, पहिया फ्री चलना चाहिए। अब अपने को चेन कवर लगाना है। पहले नीचे वाला चेन कवर लगाएं।